हनुमान श्री जगन्नाथ मद्गुरु श्री जगद्गुरु मदात्मा सर्वभूतात्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। श्रोताबंधु अधम प्रशांत श्री जगन्नाथ महात्मा प्रचारक सहस्र कोटि प्रणाम। आपण माने श्रीमद् भागवत गीतांजलि स्टूडियो माध्यम रे 262तम दिवस धरी श्रवण कले। आज हूँ 263तम दिवस दशम स्कंद त्रिषष्ठीतम अध्याय नाम संकीर्तन। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जगन्नाथ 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 पाहि माम जगन्नाथ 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 रक्ष माम। श्रीमद् भागवत दशम स्कंद त्रिषष्ठीतम अध्याय मित्रविंदा सत्या नग्नजीति और भद्रांक सहित श्रीकृष्णक विवाह। शुक उवाच एवे हो शुण नरनाथ श्रीकृष्ण लीला भागवत अवंती पुरे बेनी भाई मिंदानु विंद नाम वही से दुर्योधनर विश्वासे प्रजा पाड़ती निज देशे मित्रविंदा जे कन्या सार बहिणी थिला ताहांकर नवम स्कंदे मुहि तोते कहिबि वंशानु चरिते सुरजा दव कूले जात थिला ता पांच जे दुहित पांच दुहिता मध्य सार राजादी देवी नाम जार तार कुमारी अनुपम सुंदर मित्रविंदा नाम ताहार स्वयंवर काले मिलिले नृपति सकले गोविंद गले ताहा शुणी संगे जादव बल घेनी कन्यार स्वयंवर काले राजकुमार माने थिले सेवेनी भाई राजा मेले कन्या को जतेनी से धिले से कन्या कृष्ण को बरिला अनेक गोल उपजिला ताहार स्वयंवर काले कृष्ण हरिले ताकु बले देखती राजपुत्रे मिली रथे बसाई बनमाली द्वारका पथे विजे कले शंखदुम धुवि सुमंगले कृष्णर भग्नि से जुकते जनबे भार कूल मते एवे हो शुण नृपमणि जेमंत कले चक्रपाणी कोशल राज्ये नरनाथ धार्मिक नामे नग्नजीत तार दु हिता सत्यानाम रूपे सुंदर अनुपम नृपति तार स्वयंवरे नियम कला गुरुतरे सप्तृषभपुरे थोई बोले सारथी मुक चाह घोषणा चौदे गे दियम हेमंते वाक्य मोर कह ए सात वृष एक तुले बंधन करीब जे बड़े एकन्या होइबो ताहार सत्य वचन ए मोहर हेमंत शुणी तार पूरे मिलिले नृपति कुमरे शपथ षंढ मुख चाह समीपे न पारंती जाई आघ्राणे वीरगंध पाई कुटिल नयने अनाई जलद प्रायनाद करी खुरे खोलती वसुंधरी चौद श्रृंग तीक्म खुर देखि भाजिले सर्ववीर ऋषबंधने कन्या लाभ हेमंत शुणी पद्मनाभ रस मदन गोपाल संगते घेनी जदुबल मिलिले कोशल भुवने देखि नृपति तोष मने गंधकु सुम उपहारे बुझिला गोविंद पयरे सुवर्ण आसने बसाई बोलई कृष्ण मुख चाही आज जीवन मोर धन्य देखिली प्रभु निरंजन सिद्ध मु निंकी अगोचर अशेष ब्रह्मांड ठाकुर सृष्टि पालन संहारण तुआदि परम कारण परम संतोष होइला हेमंत स्मृति से हुकलाम हेमंते कृष्ण को पूजिलाम दुहिता तार पछेतिलाम राजकुमारी कृष्ण चाही आनंद मने विचारई पूर्वे मोहर तप जेबे
साधिला अच्छी शुद्ध भावे इष्ट देवता हो तो सफल करिबे मो आस जे कृष्ण पाद पद्म धूलि ब्रह्मा शंकर शिरे बोली बासव आदि देवताए नमंती जार पद्म पाए सुकुत सेतु रक्षा पाई लीलाए नाना रूप बही अधर्म नासी धर्म स्थापी निर्मल सुख शून्य व्यापी से हरि केऊ पुण्य फले दोष हो इवे सुमंगले अशेष ब्रह्मांड रगति से मोर हेउ प्राणपति हेमंते शुद्ध भाव बही राजा बोल कृष्ण चाह मो नाथ जगत ईश्वर अनादि धर्म निराकार जगत आत्मभूत तुहि जगत पुण्यमय देही जगत मोहनत रूप स्वभावे मुहि जे अलप भोनाथ शरण सोदर किंपा इल मोर पूर आनंदे बसीण आसने जलद गंभीर वचने राजा वचन शुणी हसी बोलती प्रभु ब्रह्म राशि श्रीकृष्ण वाच शुण राजन चूड़ामणि क्षत्रिय जन धर्मवाणी भिक्षा ग्रहणे निंदा पाई उभय लोके सुख नाही तथापि तोर भाव नही कन्या मागिवा से मुहि मिलिली तोहर भुवने विदित कथा सर्वजने आम्भर कुलधर्म यही विभान करु धन देई कृष्ण वचन राजा शुणी बोलई हृदय परिमाणी राजा उवाच भोनाथ शुण दामोदर कन्याऊ चिते तुम्हे वर सकल गुण तोर तहि तो अंगे कमला बसई जदुवन सर तु ईश्वर शुण गो बिंद मो विचार राजांक बल जानिबारे सत्य मु कली स्वयंवरे शपत षंड महावली मोहर पूरे बनमाली श्रृंगजु गल तीक्ष्ण खूर दुर्मद दुष्ट मोहाघोर देखिण ताहांक बदन भाजिले नृपति नंदन संकल्प करि अछि मुहि घोषणा चारि दिगे देई ए सात दुसे बंदी कले ताहाकु कन्या देवी भले सत्य वचन ए मोहर भोनाथ शुण दामोदर तुझे बे बांधी पारु एया निश्चय कन्या देवी बाहा हेमंत राजा वाक्य शुणी अल्प हसी चक्रपाणी कन्या हृदय विचारिले गोविंद माया प्रकाशिले तक्षणे सात रूप होई मायारे न देखिले केही माया गोविंद सात रूप कन्या को देखती स्वरूप जने देखिले कौतुके कृष्ण बांधिले सात एके दाऊणी बांधी सात संडे कृष्ण विजय राजदंडे एकद उड़ी सात कंधे गोविंद बांधिले आनंदे काष्टपी तुली बांधी हस्ते बाळके खेळंती जेमंते देखि हरस सर्वजन आनंद कोशल राजन तक्षणे मिली बंधुजने उत्सव राजार भुवने वेद उचित धर्म घेनी मंगल कले कामिनी बरकन्याकु करि शोभा आनंदे कराइले विवाह राजकामिनी मिली धीरे अक्षत देले कृष्ण शिरे दुहिता तुल्य बर देखि निर्मल कले चर्म आखि गीत मंगल शंख भेरी आनंदे वाद्य नाद करी विप्रिया शिष शिरे देई उत्सव के पारिब कही कोशल पुर नर नारी अनेक अलंकार भरी दिव्य वसन पुष्पमाळे विवाह मिलिले सकले कोशल पति सुविवेक अनेक देला जौतुक दश सहस्र धेनु देला शुणह अभिमन्यु बला तीन सहस्र परिवारी विविध अलंकारे भरी दुहिता हिते नृपमणि कृष्ण समीपे देला आणी
नवसहस्रमत अस्ति कृष्ण को देला नरपति सुवर्ण रथ नव लक्ष कृष्ण को देला से प्रत्यक्ष आनंद मने नर इंद्र तुरंग देला नव वृंद पदादि नव पद्म देई बर कन्या रथे तोई संगते निज बल घेनी बजाई वीरत्वर ध्वनि आनंदे अश्रुजल बही पते केतेह दूर जाई कृष्ण को मागि अनुजान मिलला अपना भुवन गोविंद द्वारकार पथे विजय नंदी घोष रथे अनेक नृपति कुमारे थिले जे कन्या स्वयंवरे सात षण्ढर युद्धे हारी कन्या को चिते थिले भरी कन्या को बड़े नेबुआज किसक रिवे जदु भोज एमंत भाली कुविजारे पछे धा इले अति खरे वृष्टिप राए बाण बिंधी बेगे जा दब बल रुंधी अर्जुन थिले कृष्ण संगे देखी धाइले अति बेगे गांडीव चापे गुण देई मंत्र सुमरी कोप बही अक्षय त्राणु बाण बिंधी अनेक रथ गज छेदी सरोवर सामोहागोर देखि भाजिले नृपवर युद्धे हारिले रिपुजने केसरी मुखे मृग जेने कन्या घेरिण भगवान मिलिले द्वारका भुवन जदु कुमुद निशा कर पूरे मिलिले कन्यावर लक्ष्मीर अंश सत्या संगे कृष्णर मिले सुख रंगे अनादि प्रभु जगन्नाथ देवकी देवी जार मात एवे हो शुण नरपति केकय राणी श्रुतकृति तार दुहिता भद्र नाम रूपेक मोला नोहे सम पितृभगिनी सुता से ही भ्राता विचारे कन्या देई सकल बंधुजन मिली विवाह कने मनमाली मंद्रादि अतिर दुल्लाणी लक्षणा नामे सुलक्षणी ताहार स्वयंवर काले कृष्ण रिले ताकु बळे दुर्गम लाख हेले बिंदी समरे रिपु बळ छेदी देवंक मधु सुधारसी गरुड़ जेसने गरासी एवे हो शुण नृपमणि नारका पुरु चक्रपाणी षोलश हस्र सते नारी आणिले घोर युद्ध करी माइले अनेक असुर दृष्ट दलन दामोदर से हरि पाद अविरते सुजने चिंत ध्यान मते फिटिब जड़ मोह पास कहई जगन्नाथ दास फिटिब जड़ मोह पास कहई जगन्नाथ दास इति श्रीमद्भागवते महापुराणे परमहंसा संहितायां दशमस्कंदे उत्तरार्धे अष्टमहिषी उद्वाहो नाम त्रिषष्टितमोऽध्याय तथा बंधु श्रीमद्भागवत दशम स्कंद चतुष्षष्टितम अध्याय श्रवण पूर्व यही नहीं विरती जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।